42 डाउन कराकरम एक्सप्रेस ZC30 के साथ 6308 के साथ इस्लामाबाद स्टेशन से पास हो रही है। काफ़ी ज़्यादा रश है, भीड़ की वजह से 42 डाउन कराकरम एक्सप्रेस 42 डाउन कराकरम एक्सप्रेस ZCU के साथ समनाबाद से थ्रू पास कर गई है। आज ZCU30 लगा था 42 डाउन को। ये समनाबाद स्टेशन की बिल्डिंग है, ये सामने मस्जिद है समनाबाद की, वो सामने गई 42 डाउन। एटीन डाउन मिलत एक्सप्रेस रसाले वाला रेलवे स्टेशन से थ्रू पास करेगी। ये है रसाले वाला स्टेशन, ये सामने बत्ती गोदाम और स्टोर, इस तरफ बिल्डिंग है स्टेशन की। वो सामने आ रही है 18 डाउन मिलत एक्सप्रेस HGMU30 के साथ। काफ़ी अच्छी स्पीड से आ रही है 18 डाउन। A225 काफ़ी ज़्यादा रश है, तीज की वजह से ट्रेन फुल है। ये देखें दरवाज़ों के अंदर, ये देखें काफ़ी ज़्यादा रश है ट्रेन के अंदर। ये देखें जी साथ में एक रोड भी है, बिल्कुल साथ साथ। ये देखें जी सामने कोई फ्रेट ट्रेन आ रही है। GMCU15 लोकोमोटिव के साथ डबल लोकोमोटिव 4918 ऑयल ट्रेन। काफ़ी लंबी ट्रेन है। काफ़ी अच्छी स्पीड के साथ पास हुई है ऑयल ट्रेन।
लें जी, इन दोनों के दरमियान से पास हो रही है 17 मिल्लत एक्सप्रेस, जो कि वो सामने आ रही है। ये देखें, उसके मेन लाइन के सिग्नल डाउन है। वो सामने आ रही है 17 मिल्लत एक्सप्रेस HGMU 30 के साथ। काफ़ी अच्छी स्पीड से आ रही है 17 मिल्लत एक्सप्रेस HGMU 30 रसाले वाला से थ्रू पास करने लगी है। ए 228। काफ़ी अच्छी स्पीड के साथ थ्रू पास किया रसाले वाला से 17 मिल्लत एक्सप्रेस।